मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन दबाना ना भूलें। तो आज हम करेंगे वॉलपेपर की अनबॉक्सिंग। ये मैंने फ्लिपकार्ट से लिया था और ये 6 मीटर लंबा है। मैं इस प्रोडक्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, लेकिन आप इसे अमेज़ॉन या फ्लिपकार्ट कहीं से भी आप नॉर्मली इसको सर्च करके आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं। आप देख सकते हैं इसका जो डिज़ाइन है ये अब सही दिखाई दे रहा है। ये इसका जो शैडो है ब्रिक्स का, ये अभी प्रॉपर दिख रहा है, लेकिन ये नॉर्मली जब ये जब आया था प्रोडक्ट तब उसका रोल जो है गलत रोल हुआ था, उल्टा रोल हुआ था ये। इसको लगाना बहुत ही आसान है, ये बहुत इजीली लग जाता है और इसमें ज़्यादा रिंकल्स और ये सब चीज़ भी नहीं आते, इसमें फोल्ड्स नहीं आते ज़्यादा इसमें। और अगर आए भी तो ये डिज़ाइन ऐसा है कि उसमें पता नहीं चलेगा कि इसमें कोई फोल्ड था भी। देखो इसका जो डिज़ाइन है ये हर 1 मीटर के बाद में रिपीट हो रहा है। तो ये जहाँ से आप इसका देखेंगे कि डिज़ाइन एकदम मैच हो रहा है प्रॉपर। आप देख सकते हैं इसका जो ब्रिक का डिज़ाइन है ये दोनों एक दूसरे में मैच हो गया है। तो इसमें सिमेट्री आप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। कोई भी डिज़ाइन, कोई भी वॉलपेपर आएगा तो उसमें इसी तरीके से रिपीटेशन होगा डिज़ाइन का, प्रिंटिंग का। तो आप उसका यूज़ कर सकते हैं कि एक दूसरे में आप जब ये चिपक जाएगा ऐसे भी ये पता नहीं चलेगा, लेकिन ये ज़्यादा अच्छा लगेगा। अगर जैसे बीच में कोई ऑब्स्ट्रक्शन आता है तो आप इसको इस तरीके से कट करके इसको क्लियर कर सकते हैं इसमें। और अगर इसमें आप ज़्यादा फोल्ड्स आए भी तो आप हॉट एयर गन होगी आपके पास तो उससे भी कर सकते हैं, लेकिन उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि ये डिज़ाइन ही ऐसी है कि इसमें कोई रिंकल्स होंगे तो पता भी नहीं चलेंगे, कोई फोल्ड आया भी तो पता नहीं चलेगा इसमें। बस इसको कट करते समय कोई शार्प कटर का यूज़ करना। यहाँ पे एक स्विच बोर्ड था छोटा,
उसको मैंने निकाल दिया था इनिशियली। लाइव वायर्स पे काम करते समय आपको ध्यान से करना पड़ेगा। मैंने इसके जो मेन लाइव वायर है उसको मैंने टिप लगा के बंद कर दिया है और इसका कनेक्शन यहाँ पे भी नहीं चल रहा है। जो होल्स आपको पहले से रखने हैं तो उनको आपको पहले मार्क करना पड़ेगा इस तरीके से। अगर ये वॉल अगर पूरा प्लेन वॉल होता तो शायद उसको करने में मुझे 1 दिन भी नहीं लगता, लेकिन इसमें इतने सारे ऑब्स्ट्रक्शंस थे कि मुझे इसको करने में 2 दिन लग गए। स्ट्रिप्स थे जो, इसको मैंने यहाँ पे यूज़ कर लिया, यूटिलाइज़ किया मैंने इसको। आप हो सके तो आप अगर 1 मीटर का पहले से ही कट करेंगे और वॉलपेपर को 1 मीटर का वॉलपेपर पहले से ही कट करेंगे तो आप उसको ऐसे स्ट्रिप्स बना के उसका यूज़ कर सकते हैं जहाँ पे बॉर्डर्स हैं या ऐसा कुछ है। आपको लग रहा है लेकिन ये इतने सारे कटिंग्स मैंने लगाए लेकिन ये बिल्कुल पता नहीं चलेगा लास्ट में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। इससे हमें मोटिवेशन मिलती है और अच्छे वीडियोस बनाने के लिए। धन्यवाद।